अगर आप भी गाड़ी के माइलेज से परेशान हो और आपको अपनी गाड़ी का माइलेज 30 से 32 के बीच में करना है तो आप ये वीडियो को पूरा देखना। अभी हमारे सामने है महिंद्रा की XUV3 एक्सो। ये गाड़ी आती है 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ। इसका मुझे माइलेज से बहुत दिक्कत था तो मैंने एक जुगाड़ लगाया और जुगाड़ से मैं देखिए क्या किया हूँ। इसका जो पहले पेट्रोल इंजन था उसमें मैंने CNG आफ्टर मार्केट फिट करवा दिया, जिसके कारण मेरा माइलेज बढ़ के 32 हो गया है। तो आप लोग भी अगर अपने XUV3 एक्सो से या किसी भी पेट्रोल इंजन कार से परेशान हो उसके माइलेज को लेके, तो आप भी CNG आफ्टर मार्केट फिट करवा लो। परफॉर्मेंस सेम रहेगी, माइलेज आपको इतना अच्छा मिलेगा कि आपका बहुत पैसा बच